الله الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال تعالى ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. وقال أيضا أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں. ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر ما نفدت کلمات اللہ. اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہو جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو اللہ تبارک و تعالی نے زندگی گزارنے کا جو نمونہ ہمارے لیے تا قیامت رکھا وہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ رکھا اور اس کا اعلان بھی ہو گیا قرآن مجید کے اندر جو کہ قیامت تک کے لیے رہنما کتاب ہے ہدایت والی کتاب ہے صراط مستقیم والی کتاب ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ کہ تمہارے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارکہ میں بہترین نمونہ ہے آئیڈیل اسوہ نمونہ
अगर आपको चाहिए तो वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारका में वो तमाम मराहिल अल्लाह तबारक व तआला ने कुदरती तौर पर रख दिया, जो मुख्तलिफ जमाने में, मुख्तलिफ अवकात में, मुख्तलिफ माहौल में, मुख्तलिफ जगहों के एतबार से इंसानियत को पेश आएंगी या आती हैं या क़ियामत तक आती रहेंगी, उन तमाम अहवाल को ऐसे जोड़ा है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारका में। इतनी जामे तरीन जिंदगी आप किसी और की तलाश नहीं कर सकते, न कियामत तक कोई आ सकता, न इससे पहले कभी ऐसा हुआ। जामे तरीन नमूना और उसवा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। हर हैसियत से इंसान तलाश करे, मैं ऐसा हूं, क्या यह उसवा मिलता है? बिल्कुल मिल जाएगा। बाप की हैसियत से देखना हो तो देख लो हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा के बाप को। शौहर की हैसियत से देखना हो तो देख लो अम्मा आयशा रजी अल्लाह अन्हा के शौहर को। सिपह सालार की हैसियत से देखना हो, ग़ज़वा उहद और हुनैन के ऊपर जो सिपह सालारी कर रहे हैं जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लो। एक सबसे बड़े लीडर और बादशाह की हैसियत से देखना हो तो मदीने मुनव्वरा की सल्तनत पर हुक्मरानी करने वाले जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लो। सब्र और तकलीफात में बर्दाश्त करने वाली एक हस्ती को देखना हो तो देख लो हजरत ज़ैनब का हमल गिराने वाला भी सामने खड़ा हुआ है। अल्लाह के रसूल को 18 साल सताने वाला भी हज्जतुल वदा के मौके पर और फतेह मक्का के मौके पर खड़ा हुआ है। किस तरह सब्र और तहम्मुल के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको आजाद कर दिया कि जाओ तुम पर कोई गुनाह नहीं, तुम सब के सब आजाद हो। तो हर हैसियत से जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमूना हमारे सामने क़ियामत तक अल्लाह तबारक व तआला ने रख दिया। माहौल को भी ऐसे जमाया, हर किस्म का माहौल, तंगी हो, खुशहाली हो, परेशानी हो, गम हो, खुशी हो, हर मामले में कैसे इंसान टैकल करे, कैसे उस पर गुजारे, कैसे उसको लेकर चले, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारका में रख दिया। अगर किसी पर आलाम मसाइब आते हैं इस हद तक कि उसके अपने खानदानी हैसियत, उसके अपने खानदान के अंदर अमवात वाक़ होते हैं, तो देख लो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारका में जिसको कभी पेश नहीं आएंगी इस हैसियत से मसाइब जो कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आए, लेकिन अल्लाह के रसूल ने कभी शिकवा नहीं किया। अपनी ही जिंदगी में अपनी तीन बेटियों के अमवात को देखा जो बड़े होकर शादी कर चुके थे। हाँ, हजरत रुकिया, हजरत ज़ैनब, हजरत उम्मे कुलसूम, तीनों के तीनों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारका में वफात पाए और सब के सब बड़े होकर शादी होने के बाद वफात पाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह सदमा सहना पड़ा। बच्चों में उठा लो तो छोटे बच्चे शीरखार थे, हजरत इब्राहिम की वफात हुई, हाथों में लिए हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे हजरत इब्राहिम को। बास रिवायतें हैं कि 16-17 माह के भी नहीं थे और रूह निकल रही थी और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंखों में आंसू आ गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंसू बहाते हुए कहा कि इब्राहिम, तुम्हारी फराक से मेरे दिल को रंज पहुंचती है, तुम जा रहे हो लेकिन मैं शिकवा कभी लब पे नहीं लाऊंगा, अल्लाह की तकदीर जो है उस पर मैं भी राजी हूं। छोटा बच्चा, और वो भी कब, जब मदीने के फरमारवा थे, 9 हिजरी के बाद का वाकया है, नबूवत से पहले अपने दो बच्चों को और खो चुके थे, एक अब्दुल्लाह, एक अबुल कासिम। अबुल कासिम से ही, कासिम से ही क्या है, अबुल कासिम को नियत पड़ी, एक कासिम और एक अब्दुल्लाह, इनको भी खोया। खानदानी परेशानियों के एतबार से मसायब नहीं आए,
आए हत्ता के मुनाफिकीन ने प्रोपेगंडा किया और हजरत अम्मा आयशा पर जिना की तोहमत लगाई। अल्लाह के रसूल इतने परेशान हुए अपने खानदानी इस परेशानी के एतबार से, इस माहौल के एतबार से तकरीबन एक महीना परेशान रहे, फिर वही उतरी और अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आयशा की मदा व तारीफ में तकरीबन 10 आयात सूरह नूर के रख दी। तो मालूम यह होता है, अगर मैं आपको ऐसे हवाले देता चला जाऊं तो असल मकसद जिसके लिए मैं ये जोड़ रहा हूं फोत हो जाएगा। मैं इशारे दे रहा हूं कि किस तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसायब आलाम को सहा, लेकिन इन मसायब आलाम में जिंदगी गुजारने का तरीका क्या है, कौन से तरीके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहे और कौन सा तरीका असल में फजीलत वाला है, ये बहस असल में है इस पर मुझे आप लोगों को तवज्जो दिलाना है। मसायब आलाम के वक्त, परेशानियों के वक्त, जैसा कि आज मौजूदा हालात हैं, ऐसे वक्त में जिंदगी गुजारने के तरीके दो हैं। एक को हम तरीके अजीमत कहेंगे, एक को हम तरीके रुखसत कहेंगे। मसायब आलाम है, परेशानी है, वबाएं हैं, कोरोना है, फला है, मौतें हैं, इसमें जिंदगी कैसे गुजारें जी? दो तरीके, एक वो तरीका है जो तरीके रुखसत है, रुखसत से फायदा उठाओ। रुखसत का मतलब है, रखसा का मतलब असल में अरबी में है कम कर देना, उसी से रुखसत निकला है कि क्या है, एक्सक्यूज। तुम्हें इसमें क्या है, एक्सक्यूज है भाई, इसमें भी एक्सक्यूज है, चलो ये भी माफी है, ये भी माफी है। परेशानी के आलम में माफिया भी अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है, फायदा उठा लो, कोई मसला नहीं है। लेकिन दूसरा एक तरीका है जो रुखसत उठाने के बावजूद भी, रुखसत का मरहला रहने के बावजूद भी अजीमत का मरहला है, जो सबसे फजीलत वाला मरहला है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा जिंदगी में अजीमत वाला मरहला उठाया, जो बड़े ही अल्लाह वालों का काम है, हरकस और नाकस का नहीं। इस हैसियत से समझ लीजिए, एक वो चीज है जिसको हम यहां पर तदबीर कहकर गुजार रहे हैं, हमारे लिहाज से जो रुखसत के पहलू हैं उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई डिस्टेंस इस्तेमाल कर रहा है, सोशल डिस्टेंसिंग इस्तेमाल कर रहा है, कोई क्या है मास्क लगा रहा है, कोई क्या है मस्जिदों को आना छोड़ दिया है। रुखसतें हैं, कर लो, मैं इसका कायल हूं, मैं इसका कायल नहीं हूं, नहीं। जैसा कि बहुत बड़ा प्रोपेगंडा किया जा रहा है मेरे खिलाफ, दो तीन हफ्ते पहले मैंने एक मजमून दिया था, उस पर बड़ी हंगामा आराई हो रही है। बहरकैफ, मुझे उन सब का जवाब देना नहीं है, लेकिन समझाना मकसूद है जिन्होंने गलत समझ लिया है। मैं ना डिस्टेंस के खिलाफ हूं, ना मास्क के खिलाफ हूं, ना दरअसल क्या है जो कोरोना की हैसियत से दरअसल जरूरियात की क्वारंटाइन वगैरह की चीजें हैं उसके खिलाफ नहीं हूं, लेकिन ये सब अमल रुखसत के जुमरे में आता है, करने वाला कर ले। एक है अजीमत की राह, जो अल्लाह पर तवक्कुल करते हुए, अल्लाह तबारक व तआला ही पर तवक्कुल करते हुए इन सब चीजों को छोड़े और अल्लाह पर तवक्कुल करते हुए उसे अपने दिल पर इत्मीनान हो, तो याद रखो ये अमल फजीलत वाला है। और यही अमल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमेशा से रहा कि अजीमत वाला पहलू इख्तियार करो। यही असहाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। चार नबूवत का जमाना है, आपको वो वाकियात याद नहीं है जब सीरत मुबारका हम पढ़ते हैं? एक दो तीन साल तो वो तीन साल हैं जो खुफिया दावत का मरहला कहलाते हैं, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलल ऐलान अपनी नबूवत का नहीं किया और साथ में सहाबा भी छुप छुप कर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला करते थे। लेकिन जब ये आयत उतरी कि वह अंजिर अशीरतकल अकरबीन, ये आप क्या है अपने रिश्तेदारों को डराइए और अलल ऐलान अब इस दावत का सिलसिला शुरू कीजिए, व आरिद अनिल मुशरिकीन, और मुशरिकीन से मुंह फेर लीजिए, तो अल्लाह के रसूल को है सफा पर, जो एक सफा पहाड़ है ना, आप भी जाएंगे तो आप देख लेंगे, अब तो पहाड़ नहीं है, बस क्या है उसको पूरा काट दिया गया है, पहले पहाड़ था। वहां पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निदा लगाई कि लोगो आओ सुनो, वहां ऐलान कर दी।
इस ऐलान के बाद मुशरिकीन मक्का ने अल्लाह के रसूल और अस्हाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जीना हराम कर दिया। इतने तकालीफ, इधर सुहैब को, अम्मार को, यासिर को, सुमैया को, इसी तरह गरीब सहाबा जो थे, नादार सहाबा जो थे, और खासकर गुलाम सहाबा जो थे बिलाल को क्या क्या नई तकलीफें पहुंचाई, और इन तकालीफ के बावजूद उन्होंने शर्मो इनहराफ नहीं किया, ना अपने ईमान को छुपाया, हालांकि छुपा सकते थे, एक्सक्यूज था, कह सकते थे कि हम ईमान नहीं लाए। हजरत बिलाल को मालूम हुआ, उसकी जो हजरत बिलाल के जो आका थी वो औरत थी उम्मे अनमार, इसको मालूम हुआ तो उसने लौंडों के हवाले कर दिया और शरीर अवबाशों के हवाले कर दिया और कहा कि मारो जितना मारते हो। ऐसे वक्त में हजरत बिलाल सिर्फ एक जुमला कहते कि अफवाह है, ये झूठ है, मैंने इस्लाम कबूल नहीं किया, मैं मोहम्मद की पैरवी करने वाला नहीं हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जबकि वो झूठ बोलने की रुख्सत थी क्योंकि जान पर बनी हुई थी, लेकिन नहीं बोला, डंके की चोट पे कहा कि हाँ मैं मुसलमान हूँ, हाँ मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर, इस्लाम पर कबूल कर लिया और ईमान ले आया। तब कहीं जाके मार शुरू हुई, हजरत सुहैब को इतना मारा गया, हजरत खब्बाब बिन अर्थ को उनके गोश्त, उनकी पीठ की हड्डियां नजर आई, इतना गोश्त निकाल दिया गया, लेकिन उन्होंने कभी क्या है रुख्सत की राह नहीं अपनाई, हत्ता के एक मर्तबा मार खा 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 के मसाइब व आलाम सह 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 के यहां तक के लबों पर दुआ बनाई, खुद खुद ब खुद जुबान से ये अल्फाज जारी हो गए, अल्लाह के रसूल ऐसे बदबख्तों के लिए आप बद्दुआ क्यों नहीं करते। अल्लाह के रसूल काबे पर, काबे की दीवार पर टेका लगाए बैठे हुए थे जबकि हजरत खब्बाब वहां पहुंचे और कहा कि अल्लाह के रसूल ये लोग जो कुछ तकालीफ दे रहे हैं आप सबको, आपको मालूम है, और आप इनके लिए बद्दुआ क्यों नहीं करते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा गुस्से से बदल गया, टेक लगाए हुए टेका छोड़ दिया, सीधे होके बैठ गए, कहा कि खब्बाब इतनी जल्दी, अभी तुमने सबर ही क्या किया है कि इतनी जल्दी तुम बद्दुआ के लिए कहने लगे, अरे तुमसे पहले लोग जो इस्लाम कबूल किए, जो अंबिया पर इस्लाम ले आए, उन लोगों को तो सीधे खड़े करके आरे से आधा तीर चीर दिया जाता था और किसी किसी को क्या जिंदा खड़ा करके चाकुओं से और नेजों से उनके अंदर के हड्डियों तक के गोश को निचोड़ दिया जाता था, तब भी वो उफ नहीं करते थे। अभी तुम पर तो मसाए वो आलाम आए ही नहीं और तुम इतना जल्दी क्या है बद्दुआ के लिए मुझसे कहने लगे। तो अजीमत की राह दिखलाई, अजमियत, अजीमत, जबरदस्त पुख्ता मजबूत इरादे का नाम है, इस पर कायम रहो, तन मन धन इसी पर लगाओ। हां, जो कमजोर है उनके लिए रुख्सत भी है, उनके लिए रुख्सत भी है, अलल ऐलान सब के लिए यही दावत कि तुम हमेशा क्या है रुख्सत वाली राह ही अपनाते रहो, ये इस्लाम का मिजाज नहीं है मुसलमानों, असल में तो अजीमत वाली राह है। हम आप पूरी तारीख इस्लाम पढ़ते जाएं, एक एक ने तारीख में अपने नाम सब किए हैं, तो रुख्सत वाली राह अपना कर नहीं, अजीमत वाली राह अपना कर ही। आप देखें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद से सिद्दीक अकबर की अजीमत वाली वो राह, जबकि हजरत सिद्दीक अकबर ने कहा मैं इन मानेईन ज़कात के खिलाफ जंग करके रहूंगा, खाह मुझे अकेला छोड़ दिया जाए या परिंदे मेरे गोश नोश के निकल जाएं, तब भी मैं इनके खिलाफ जिहाद करके रहूंगा, मुझे इससे जिहाद से रोकने वाला कोई नहीं। हत्ता के हजरत उमर कहने लगे कि आप कैसे इनसे किताल करेंगे जबकि ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हैं। लेकिन सिद्दीक अकबर की अजीमत देखो, उन्होंने जान लिया जो जकात और नमाज में फर्क करता है मैं उसके खिलाफ जिहाद करूंगा, और उस वक्त पूरे सहाबा दरअसल क्या है राजी नहीं है सिवाय सिद्दीक अकबर के, एक अकेला खड़ा हुआ है
और कह रहा है कि नहीं तुम सब मुझे छोड़ जाओ या परिंदे मेरे आजा को उचक ले जाएं, तब भी मैं यही काम करूंगा कि जो नमाज और जकात में फर्क करता है मैं उसके साथ जिहाद करूंगा। यहां तक कि अल्लाह तबारक व तआला ने पूरे सहाबा के दिल में भी वो अजीमत डाल दी। फिर इसके बाद वाकईतन जंग हुई मानईन जकात के खिलाफ और पूरे इस्लाम को बहुत बड़ी तकवीयत मिली, हत्ता के पूरा इस्लाम मदीने के अंदर स्टैब्लिश हो गया, धाग बैठ गई। उमर फारूक के जमाने में उनकी अजीमत देख लीजिए, एक तरफ रूम ईरान की जंग चल रही थी और एक तरफ कहत के मरहले आ रहे थे, कितने मसाइब व आलाम आए, लेकिन हजरत फारूक ने कभी लग्जिश नहीं खाई, कभी मुतजलजिल नहीं हुए अपने कदम, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे को हमेशा सामने रखा और आगे बढ़ते रहे। रुखसत वाली राह नहीं, अजीमत वाली राह अपनाई। हजरत उस्मान की जिंदगी का सबसे अहम तरीन वाकिया उठा लीजिए, घर का मुहासरा हो गया और बलवाइयों ने कहा कि अगर आप नहीं निकलेंगे हम अंदर आकर आपको कत्ल करेंगे, लेकिन अगर आप छोड़ देंगे इमारत तो हम आपको छोड़ देंगे। 82 साल की उम्र के एक ज़ईफ इंसान, लेकिन अजीमत का पहाड़ देखो कि कहा कि बदबख्तो मुझे शहीद होना मंजूर है, लेकिन मदीनतुर रसूल मेरे रसूल के शहर से निकलना मुझे मंजूर नहीं है। हत्ता के शहादत पाई लेकिन निकले नहीं, न दरअसल क्या है अपनी खिलाफत की गद्दी को छोड़ा। अजीमत वाली राह अपनाई, रुखसत वाली नहीं। मौत के डरते हजरत उस्मान कहते कि अरे भाई तुम्हारे असल में मसले क्या है? वो कहते कि आप छोड़ के चले जाए हम आपको छोड़ देते। तो रुखसत वाली राह तो यही थी कि हजरत उस्मान खिलाफत को छोड़ देते, निकल जाते तो वो लोग भी छोड़ देते। नहीं, उन्होंने कहा कि नहीं मैं इसी पर इसी शहर पर क्या है अपनी जान दूंगा, लेकिन तुम्हारे आगे सरनिगो नहीं होगा। शहादत पाई। हजरत अली रजी अल्लाह अन की अजीमत देखो, खवारिज एक तरफ वो लोग जिनके साथ जंगें हो रही हैं, ऐसी हालत में भी हजरत अली रजी अल्लाह अन ने अजीमत की राह नहीं छोड़ी। अपनी 4 साल मुद्दत के अंदर अदल और इंसाफ को कायम किया और उस वक्त भी अपनी शहादत को पेश कर दिया, लेकिन वहां से भागने का या खिलाफत छोड़ने का मामला नहीं किया। आगे चलो, एक एक अइम्मा के अहवाल देखो। इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह की जिंदगी में एक दौर आता है जिसमें उन्हें कहा जाता है कि देखो अगर बादशाह की बात मान लो वरना जेल जाओगे। इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह कहते हैं कि जेल जाना मंजूर है, लेकिन मैं दरअसल बादशाह की बात नहीं मान सकता। अजीमत की राय अख्तियार की, जेल में मरे, वफात उनकी जेल में हुई, रुखसत की राय अख्तियार नहीं की। इमाम मालिक का मरहला भी यही है, उनसे कहा गया कि देखो तुम अपने फतवे से रुजू कर लो। क्या फतवा दिया? ये अलग अलग मबाहिज़ हैं, ये दरअसल मेरे पास वक्त नहीं है, लेकिन आया ये मरहला जिंदगी में, कहा कि तुम अपने फतवे को वापस ले लो वरना तुम्हें कोड़े मारे जाएंगे। कहा कि कोड़े खाना मंजूर है, फतवा मेरा सही है, दराइल से बताओ कि गलत है, अगर नहीं है तो मैं अपने फतवे पर हूं। कोड़े खाए नंगी पीठ पर, और कोड़े खाते जाते थे और मदीने की गलियों में ऐलान करते जाते थे कि लोगों सुनो, जो जानता है मुझे जानता है, जो नहीं जानता है वो जान ले के मैं मालिक हूं। मदीने का वो शख्स जो मस्जिद नबवी के अंदर बैठकर फतवे दिया करता, आज मैं अपने फतवे की वजह से मार खा रहा हूं, लेकिन याद रखो जब तक दलायल से मुझे नहीं बताओगे तब तक मैं अपना फतवा वापस नहीं लूंगा, नंगे पीठ पर मार खाए। हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल का वाकिया सुनो, उनकी जिंदगी में भी एक मरहला ऐसे आया जहां पर वो बिल्कुल तन्हा रह गए, कोई साथ देने वाला नहीं। बादशाह खुद इस अकीदे को कबूल कर चुका था कि कुरान मखलूक है, खल्के कुरान का मसला कहते हैं इसे तारीख में, कुरान अल्लाह का कलाम नहीं बल्कि मखलूक है। और हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल पूरी जिंदगी में, बल्कि उस जमाने के पूरे उलमा में वाहिद एक नजर आते हैं जिस तरह तारों में चांद नजर आता है, जिन्होंने कहा कि नहीं कुरान मखलूक नहीं है। खलीफे के खिलाफ गए तो खलीफे ने हुक्म दिया कि जेल में डाल दो,
जेल में डाल दिया गया। समझाने वाले बहुत से लोग हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल को समझाने लगे, अरे मान लो, क्यों मार खाते हो? कहा कि ना हक जो है वो कह के रहूंगा। मार खाई, कोड़े मारे गए, बेड़ियां डाल दी गई। हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल ने अपने फतवे को वापस न लिया और अपनी जुबान को पलटाया नहीं, बल्कि यही कहते रहे कि अल कुरान गैर मखलूक। हत्ता के इतना रिक्वेस्ट किया गया कि कम से कम आप ये कहना छोड़ दो गैर मखलूक, बकिया हम संभाल लेंगे। कहा कि नहीं, वाज़े करना मकसूद है कि कुरान मखलूक नहीं है, ये अल्लाह का कलाम है। इसकी वजह से इतने मार खाए, इतने मार खाए कि उनके पूरा पीठ और उनका पूरा पिछला हिस्सा क्या है, कोड़ों से भर गया था। और हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल को उसी वक्त पूरी मुस्लिम उम्मत की तरफ से खिताब मिला कि इमाम अहले सुन्ना, अहले सुन्नत के इमाम है। फिर आगे चलो, इमामों का यही मामला, आगे बढ़ते जाओ। हजरत इमाम इब्न तैमिया शेखुल इस्लाम, क्या उन्होंने अजमत अजीमत किराए अख्तियार नहीं की? उनकी भी मौत जेल में हुई। हाकिम नाराज था, लेकिन उन्होंने जो बात समझी उसी बात पर कायम रहे, यहां तक कि मौत हुई तो जेल में मौत हुई। तो असल मसला यह है मुसलमानों, मसायब व आलाम के वक्त पुख्ता इरादा जो अल्लाह और इसके रसूल हमें देते हैं, उस पर कायम रहना ही असल फजीलत वाला अमल है। हाँ, रुख्सत वाला अमल है, कर लो, कोई मसला नहीं। तो ये तमाम बातें मैं आपके सामने इस वास्ते रखा कि हमारे जहनों में सबसे पहले ये बात अच्छी तरह बिठा दी गई, बल्कि कि ये जो राह रुख्सत वाली है उसी को सब कुछ समझ लो। आज का एक माहौल बन रहा है डेढ़ दो साल से, जिसमें हमें बताया जा रहा है कि भाई ये रुख्सत है, ये रुख्सत है, ये रुख्सत है, ये रुख्सत है, रुख्सतें रुख्सतें गिनवा गिनवा कर क्या है, तमाम हमारी अजीमत की रूह को मजरूह कर दिया गया। तो मैंने मुनासिब समझा कि नहीं, इसमें अजीमत वाली बातें जो हैं उसको आपको बतलाऊं कि देखो ये रुख्सत है, रुख्सत के बावजूद बास चीजें वो हैं जो अजीमत वाले हैं, उनको इख्तियार करना ये फजीलत वाला अमल है। तो अहम तरीन चीज, जो अहम तरीन बात है आपको बतलाना मकसूद है कि कोई डिस्टेंस मेंटेन करता है, कोई मास्क पहनता है, कोई मस्जिद को नहीं आता है, ये उसका एक्सक्यूज है, अख्तियार कर ले। लेकिन आने वाले को ये कहना कि तुम करोना फैलाते हो, ये गलत है। खोलने वाले को ये कहना कि तुम क्या है लोगों को बुला के मारते हो, ये गलत है। हमने ये बात ही कही थी कि मसाजिद को मुकम्मल तौर पर लॉक कर देना, ये कहां तक दुरुस्त है? तो मेरी असल बात को जहन में रखते हुए जवाब नहीं दिया गया, बल्कि क्या है, किसी ने कह दिया कि ये लाउबाली है, किसी ने कह दिया ये जज्बाती है, किसी ने कह दिया कि इल्म कम है, किसी ने कह दिया फला है, कि बहुत से जवाब गर्दिश कर रहे हैं। तो याद रखिए, मैं इन सब के सवालात के जवाब देने की जरूरत महसूस नहीं करता, इस वास्ते कि असल में वो काम हमारा नहीं है, काम बहुत से दूसरे पड़े हुए हैं। सिर्फ इतना कहना है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने रसूल के जरिए जो फजीलत वाला अमल बतलाया वो अजीमत है, और अजीमत की राह में अगर कोई चलना चाहता है तो वो आए, उसके लिए दरवाजे खुले हुए हैं। लेकिन जो रुख्सत की राह पे चलना चाहता है तो वो जाए। ये दरअसल राजह मरजूह का मामला है, इसके अलावा कुछ नहीं है। आला मौसाइब हैं, परेशानियां हैं, खुद के अंदर के फितने कई हैं जो असहाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लान तान कर रहे हैं, कई हैं जो क्या है टेढ़ी राहें निकाल रहे हैं। ये सब होते वक्त उलमा ने जवाब नहीं दिए, लेकिन आज कोई ऐसी बात नहीं हुई जिस पर जवाब शुरू हो गए। मैंने कभी इनकार किया, मसला ये था कि क्या मसाजिद को बंद करना दुरुस्त है? सोशल डिस्टेंसिंग बीमारी लगती है, मास्क पहनना, इसका मैं कायल हूं, मसला वो नहीं था उन अहादीस को लाके इसमें जोड़ने का। और ये उलमाए कराम की बेइज्जती है, फला है, तो हर किस भी मैंने इस नीयत से नहीं कहा। अगर किसी आलिम को यह लगता है तो मैं माफी मांगता हूं।
मेरे किसी लफ्ज से लगता है कि मैंने किसी आलिम की बेइज्जती की है तो मैं बरमला माफी मांगता हूं, लेकिन ये आलिम की बेइज्जती थी ही नहीं, मैं तो सिर्फ ये कहा था कि उलमा क्यों खामोश है। ये आलिम की बेइज्जती नहीं है, आलिम की बेइज्जती तो वो थी कि जो बड़े बड़े सरगने, जो बड़े बड़े ओहदों पर रहते हुए हिंदुस्तान बाप है बोले तब भी खामोश हो के जिन्होंने रद्द नहीं किया, वो बहुत बड़े आलिमों की बेइज्जती है। अल्लाह ही समझ देने वाला, ये अल्लाह ही नेक तौफीक देने वाला, ये अल्लाह ही हमारा हामिर और नासिर है। अल्लाह तबारक व तआला कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। हादा व बिललाह तौफीक व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद। अस्अलुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन फस्तगफिरू इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम।